ये सेल्फ हमने बाहर निकाल लिया है। सेल्फ को रिपेयर करना पड़ेगा, ये अंदर से पूरा जाम हो रखा है, इसके बुश वगैरह सूख जाते हैं। ये वाला कट जो होता है ये यहाँ पे खांचे में आएगा, इस वाले में। तो ये हमारा सेल्फ अब चेक हो जाएगा यहाँ पे। सेल्फ